हेलो दोस्त, मैं हूं धर्मेंद्र कुमार। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पर आरबी डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में हम आप सबका स्वागत करते हैं। आज हमारे पास 250 वाट टहूजा का सेट बनने के लिए आया है और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारा रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को अब तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरा नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले हम इसमें कुछ आपको हम दिखलाएंगे और इसके पहले मैंने वीडियो बनाया था तो कुछ इसमें वीडियो कुछ सही नहीं था, माफ़ी चाहूँगा। तो शायद आप लोगों को देखने में दिक्कत हुई होगी। तो आज मैं इसे थोड़ा फ्रेश और फॉल्ट इसमें जो है वो भी हम आपको करके दिखलाएंगे। तो सबसे पहले थोड़ा सा इसमें हम आपको इंटरनल पार्ट्स को दिखला दें ये किस तरह से रहता है। इधर आपका मॉसफेट 3 और एसआर मॉसफेट 3 पीस का लगा हुआ 5200 रहता है और ये आपका मेन ट्रांसफार्मर एसी इनपुट है। और यहाँ पर आपका जो एक छोटा सा देख रहे हैं पावर विभाग बना है, यहाँ से आपका जो है 24 वोल्ट बैटरी के लिए जो है से कनेक्टर जुड़ा हुआ है, कनेक्टर है। और यहाँ से हमारा जो है डीसी सप्लाई जिससे बनता है ये आपका ये यहाँ से है ना। तो यहाँ पर जो है से कि कुछ रेजिस्टेंस से कम कर करके हमारा जो है इनपुट किट आप देख रहे हैं मेरा कंडेंसर है। तो कंडेंसर का हम नंबर भी आपको हम दिखलाने की कोशिश करेंगे कितना रहता है। तो यहाँ पर हम इसे 15,000 mAh रहता है लगा हुआ, लेकिन थोड़ा सा हम आपको क्लियर कर दूँ इसमें कितना लगा हुआ है ना। तो देख रहे हैं यहाँ पर 15,000 mAh है ना, आपका 50 वोल्ट लगा हुआ है। तो यहाँ पर अगर ये नहीं मिलता है तो यहाँ 4780 वोल्ट का भी चल सकता है, तो आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इधर देखिए आपका जो है से कि ऑक्स है ना, इन आउट है। और यहाँ पर देखिए आपका रेक्टिफायर लगा हुआ रहता है और देखिए यहाँ पर वायर छूटा हुआ है, इसका मतलब कि ये इस यहाँ पर शॉर्टिंग ज़रूर है। तो हम लाइन देके चेक करेंगे। तो पहले थोड़ा सा इसमें हम बतला देते हैं जो बताने की कोशिश कर रहे हैं। और इधर देख रहे हैं आपका ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, ये तीनों रेजिस्टेंस से सप्लाई जो है से कि नेगेटिव जो है से कि हमारा जो है फीडबैक वोल्ट जो सिग्नल जो होता है और यहाँ से इसके द्वारा जो है से कि दिया जाता है इनपुट ट्रांसफार्मर आउटपुट ट्रांसफार्मर से जो हमारा है ना नेगेटिव सप्लाई जो आता है जिस रेजिस्टेंस के द्वारा जो है इस रेजिस्टेंस से होकर करके जो है ना तीनों मॉसफेट पर दिया जाता है। इसी के साथ जो है से कि हमारा जो है लोडिंग रेजिस्टेंस भी बोलते हैं। तो दोनों साइड जो है इसी तरह से है, देख रहे हैं ये है ना, दोनों साइड पॉजिटिव जो है हमारा सप्लाई जो यहाँ से होकर के जाता है। ये आप देख रहे हैं मेरी सेट बटन है ना, इसको बोलते हैं हम है ना सर्किट ब्रेकर भी। तो यहाँ से होकर पॉजिटिव सप्लाई जाता है, जो पॉजिटिव सप्लाई हमारा यहाँ पर बन रहा है। देखिए यहाँ पर पॉजिटिव सप्लाई जो बन रहा है ये पॉजिटिव सप्लाई हमारा जो है यहाँ पर आता है इस जगह पर है ना। इसमें जो लगा हुआ देखिए यहाँ पर जो है आपका नहीं दिख रहा है, लेकिन देखिए दिखाने को हाँ यहाँ पर देखिए जो दिख रहा है ना यहाँ पर देखिए। तो यहाँ पर जो लगा हुआ है आपका जो है रीसेट है, यहाँ पर जो है से कि आप जो है से कि पॉजिटिव सप्लाई इससे होकर के दोनों साइड जाता है। तो ये हो गया आपका रीसेट। और यहाँ पर रीसेट का जो नंबर वैल्यू होता है आप यहाँ पर 5 एम्पीयर से 10 एम्पीयर तक भी लगा सकते हैं। और आवश्यकता के अनुसार जो है 10 एम्पीयर से ज़्यादा आप नहीं लगा सकते हैं, तो फिर सेट प्रॉब्लम आ जाएगी। और ख़ास तौर पर यहाँ से जो सप्लाई जाता है दोनों लेफ्ट राइट हमारा जो है ट्रांजिस्टर पर जाता है। और ये जो है से और आगे इसमें जो है अब देखते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। ऐसे थोड़ा सा मैं इनपुट किट का बारे में भी हम आपको दिखला दें।
तो ये देखिए आपका जो है ड्राइवर बोर्ड है, और पहले भी मैंने ड्राइवर बोर्ड 250 वाट का मैंने वीडियो बना करके दिया था। उसमें साफ और स्पष्ट आपको हम हर एक पार्ट्सों के बारे में बतलाया था। तो इसका वीडियो विशेष रूप से मैंने बनाया था स्पेशल, आप देख लेंगे। अगर इसमें आपको नहीं समझ में आएगा तो आप 1250 वाट का जो है ऑडियो ड्राइवर बोर्ड का जो वीडियो मैंने दिया है उसमें स्पष्ट रूप से सारे पार्ट्स के बारे में बिल्कुल जूम करके मैंने बतलाया है, तो आप देख लेंगे। ऐसे आप फिर से थोड़ा सा आपको दिखलाने की कोशिश करूँगा ताकि आपको फॉल्ट बनाते समय मदद मिल जाए। तो इस तरह का जो है आपको यहाँ पर देखिए, ये आपका दोनों जो है जैसे कि फर्स्ट और सेकंड 30-55 ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, और ये रेगुलेटर ट्रांजिस्टर जो है 78-18 लगा हुआ है। और यहाँ पर 2 प्रीसेट है। फर्स्ट वाला जो है आपका 200 ओम्स है और सेकंड वाला 22 के है। आप 200 ओम्स की जगह पर 100 ओम्स भी आप लगा सकते हैं, चलेगा। और यहाँ आपका देखिए लगा हुआ है, यहाँ भी 30-55 दोनों ट्रांजिस्टर है। तो ये सब जो है जैसे कि आपका इस तरह से जो है पार्ट्स इसमें लगे होते हैं। और मैं बतला दूं कि अगर कोई प्रॉब्लम होता है तो हम कहाँ पर अब चेक हम करते हैं। तो चलिए अब हम इसमें शुरू करते हैं कि इसका प्रॉब्लम क्या है। तो हम पहले लाइन देख करके देखेंगे कि इसका फॉल्ट क्या हो रहा है। तो सबसे पहले हम इसमें पावर देंगे, है ना, देखते हैं कि प्रॉब्लम क्या है। देखिए यहाँ पर पहले भी मैंने दिखलाया था कि तार छूटा हुआ था, देखते हैं कि क्या स्थिति बताता है। तो इसमें मैंने सटाया है, अब पावर को हम दे करके हम देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है शॉर्ट सर्किट बतला रहा है ना। ये कहने का मतलब है कि यहाँ पर हमारा ये जो है शॉर्ट सर्किट का मतलब हो गया कि ये आपका जो है डायोड जो लगी हुई है ये शॉर्ट यहाँ पर मालूम पड़ता है। तो हम सबसे पहले इस पर हम देखते हैं कि यहाँ से सप्लाई जो हमारा जा रहा है यहाँ से है कि मॉसफेट से। तो इस तरह का शॉर्ट सर्किट रहने पर मॉसफेट का भी प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर रेक्टिफायर का भी प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर हमारे बोर्ड पर लगे हुए 30-55 जो लगे हुए हैं वो भी शॉर्ट हो सकता है। तो पहले हम चेक करते हैं यहाँ पर, है ना। तो चलिए पहले हम इसको देखते हैं डायोड को बदल करके क्या होता है, तो फिर हम आपको बतलाएंगे। वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो पहले मैं डायोड को बदल देता हूँ, उसके बाद मैं बतलाऊंगा। तो हम नया रेक्टिफायर लगाने से पहले थोड़ा सा इसको हम जांच कर लेंगे कि सही है कि नहीं। तो देखिए बीम की आवाज़ मेरा मीटर पर मिल रहा है, ऐसे भी आपको थोड़ा सा दिखेगा, है ना। तो इससे आपको पकड़ना होगा। तो रेक्टिफायर बदलने से पहले हम इसे चेक करेंगे। आप मीटर पर ध्यान दीजिएगा, शॉर्टिंग में इस तरह से बीम की आवाज़ होगा। आप देखिए हम इसे चेक करते हैं यहाँ पर लगे रेक्टिफायर को, ये सही है कि नहीं। तो पहले हम प्लस वाले पर पॉइंट पर प्लस प्रोड रखते हैं, और जहाँ पर ट्रांसफार्मर का वायर जुड़ता है पहले उस पॉइंट को चेक कर रहे हैं। इस पर नहीं बतला रहा है तो हम फिर अब दूसरी तरफ चेक करेंगे, नहीं बतला रहा है। अब हम नीचे जो है माइनस वाले पॉइंट पर हम रोड को रखा, और जहाँ पर हमारा ट्रांसफार्मर का एसी वायर जुड़ता है यानी आउटपुट एसी वायर, वहाँ पर हम फिर चेक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा शॉर्टिंग बतला रहा है। देखिए हल्का हल्का बीम की आवाज़ आ रही है, इसमें तो शॉर्टिंग बतला रही है। अब हम फिर चेक करेंगे हम जिस पर हम ट्रांसफार्मर का आउटपुट एसी तार जोड़ते हैं उस वाले पॉइंट को। देखिए ये आपका शॉर्टिंग बतला रहा है, दोनों तरफ से ये बतलाएगा, देख रहे हैं ये शॉर्टिंग बतला रहा है। तो इस तरह से हम रेक्टिफायर को चेक करते हैं। अब इसे हम नया बदल करके हम वोल्टेज चेक करेंगे। तो अब हम जो है इस पुराने वाले को हटा करके अब ये नया रेक्टिफायर को हम लगा रहे हैं। तो मैंने इसमें रेक्टिफायर जो था ख़राब मैंने लगा दिया है। आप चलिए देखते हैं इसमें लाइन देखें कि मेरा सेट ओके हुआ कि नहीं। तो हमने लाइन अब यहाँ पावर ऑन करेंगे। तो ये देखिए पावर ऑन हो गई है, और आपका ये सिस्टम
चालू होने की स्थिति में बतला रही है, लेकिन थोड़ा बहुत हम इसकी कारण को हम देख लें कि किस वजह से ये रेक्टिफायर को बार बार ख़राब कर रहा है। ये लगा करके पार्टी ने बोला था कि 2 बार हो चुका है। तो थोड़ा सा हम आइए वोल्टेज को माप करके हम देख लेते हैं और थोड़ा सा हम विश्लेषण भी बतलाएंगे कि क्यों होता है ऐसा। तो अब हम इसका जो है ड्राइवर बोर्ड का हम वोल्टेज चेक करके थोड़ा सा देख लेंगे कि आखिर डायोड पर बार बार ये प्रॉब्लम क्यों पड़ रही है, यानी इस पर जोर क्यों पड़ रही है। बार बार डायोड मतलब जो है सो कि प्रॉब्लम हो रहा शॉर्टिंग का 1-2 बार पहले मतलब पार्टी ने बोला है। तो मैं आपको रीजन थोड़ा सा बतलाऊंगा। पहले मैं वोल्टेज थोड़ा सा चेक कर लेता हूँ कहाँ कहाँ से प्रॉब्लम होता है। पहला प्रॉब्लम देखिए, आपका इसमें बतला रहा हूँ कि इसकी बोर्ड पर जो है आपका वोल्टेज गड़बड़ रहता है, उसके वजह से भी होता है। तो कौन सा वोल्टेज गड़बड़ रहने से होता है, तो सबसे पहले देखना है यहाँ पर आपका जो है ना, ये जो है आपका यहाँ पर जो आपका जो है यहाँ पर जो वोल्टेज जितना प्राप्त होनी चाहिए वो आपका गड़बड़ रहेगा तब होगा। यानी कहने का मतलब है कि जो है बाइसिंग वोल्ट जो होता है वो हमारा कितना है। तो पहला रीजन यहाँ पर आप देखेंगे वोल्टेज नाप करके कितना बतला रहा है। तो हम एक छोर पर इधर देखेंगे कि मेरा ये रेगुलेट होकर के वोल्टेज कितना आ रहा है। तो रेगुलेट होकर के वोल्टेज कितना आ रहा है वो हमको देखना है। तो यहाँ पर देखिए 17 से 18 वोल्ट, यानी 78,018 से हमारा वोल्टेज मिल रहा है, तो इतना चलेगा है ना। तो 17.24-25 ये चलेगा। तो ये दोनों सेम एक ही पॉइंट पर जुटा रहता है, जो प्रीसेट से हमारा जो है कंसल्ट रहता है ना। ये प्रीसेट से हमारा जो है इस पर जो है जितना जो है से कि आपका यहाँ पर आएगा है ना, लमसम उतना ही आपका दोनों पर बतलाएगा। तो अब जो है से कि इसकी दूसरी छोर पर हमें अब चेक करना है कि वोल्टेज दोनों पर कितना आ रहा है। दोनों रेजिस्टेंस पर अलग अलग वोल्टेज बतलाएंगे, क्योंकि यहाँ पर जो लगा हुआ है आपका 30-55 ये दोनों को एक एक करके पॉइंट इससे कनेक्ट होता है। ये एक का इससे है, एक का इससे है। तो कहने का मतलब दोनों पर हमारा वोल्टेज सेम होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर एक रेजिस्टेंस जो फर्स्ट वाले मैंने चेक किया इधर, तो 1.05 बतला रहा है, और दूसरा पर हम चेक कर रहे हैं तो 1.7 वोल्ट बतला रहा है। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर मिसट्यून है। हम वोल्टेज को मिला करके देखेंगे कि आता है कि नहीं। तो हम इस तरह से वोल्टेज को यहाँ पर मिलाएंगे, देखते हैं कि क्या कंडीशन आता है। तो देखिए यहाँ पर प्रीसेट से हमने मिलाना शुरू किया है, तो ये आपका आ गया है ना। तो 1 वोल्ट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर यहाँ 1 वोल्ट से ज़्यादा मान लिया रहेगा तो आपका ट्रांजिस्टर में जो हीटिंग का प्रॉब्लम होता है वो प्रॉब्लम थोड़ा आएगा, यानी ट्रांजिस्टर ज़्यादा हीट होने की संभावना होती है। तो यहाँ पर अगर आप वोल्टेज आप एक समान रखेंगे तो आपका दोनों साइड का मॉसफेट जो है से कि एक समान रहेंगे, गर्म ज़्यादा नहीं होंगे। तो इतना वोल्टेज चल सकता है ना। तो यहाँ पर देखिए मिलाने के बाद ये वोल्टेज सही आ गया। एक चीज़ और हम बताते हैं, कभी भी मान लिया यहाँ पर जैसे प्रीसेट से हमने वोल्टेज मिलाया, वोल्टेज नहीं मिल पा रहा है ना, वोल्टेज सही नहीं आ रहा, दोनों में अलग अलग वोल्टेज ज़्यादा डिफरेंट में रहेगा। तो आपको करना क्या है कि ये आप दोनों ट्रांजिस्टर को भी आप बदल करके नया लगा देंगे। होता है क्या कि ट्रांजिस्टर अंदर से कमज़ोर हो जाने के बाद जो है ये वोल्टेज जो है आपको सही प्राप्त नहीं होगा। तो इस तरह से जो है आप वोल्टेज को किसी भी कंडीशन में आप पहले नापेंगे, नाप करके देखेंगे, तभी आपको फॉल्ट समझ में आएगा। तो ऐसा परिस्थिति में आप इस तरह से आप ड्राइवर वोल्ट चेक करेंगे, और चेक कर करके आप उसको देख लेंगे। फिर से एक बार थोड़ा सा यहाँ पर रिपीट कर देना उचित समझते हैं कि इस प्रीसेट से आपको यहाँ पर 1 वोल्ट मैचिंग किया जाता है। मैचिंग नहीं होने पर आप वोल्टेज यहाँ पर नाप के देखेंगे, इस दोनों पर अगर एक समान वोल्टेज आपको नहीं मिल रहा है तो आपको देखना है कि अब इसमें क्या करना है। तो सबसे पहले अगर नहीं समझ में आए तो ये अंदर से भी कमज़ोर होने पर यहाँ पर आपका जो वोल्टेज है ना वो वोल्टेज गड़बड़ होगा। वो आप कभी कुछ दोनों पर बतलाएगा, दोनों में एक समान वोल्टेज नहीं आएगा। तो ऐसा स्थिति में आप इसे पहले बदल करके देखना, परेशानी से बचोगे। तो पहले इसे बदल देना अगर वोल्टेज मैचिंग नहीं हो रहा है तब।
या फिर मिस ट्यून रहेगा तो इससे आपका वोल्टेज कम बेसी होगा, ये भी छोड़ता है। तो एप्रिशिएट भी बदल करके आपको देखना होगा। तो हमें यकीन है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो मेरा वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर अगले वीडियो में आपको हम इससे कुछ अच्छे ढंग से समझाने की कोशिश करेंगे। तो तब तक के लिए धर्मेंद्र कुमार का नमस्कार।